السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له ومن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. سورة البقرة آیات 184 اور 185. ترجمہ: اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم پر روزے اسی طرح فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو. گنتی کے چند دن ہی تو ہیں, پر جو بھی تم میں سے مریض ہو یا سفر پر ہو اسے چاہیے کہ وہ اتنی مدت کے روزے دوسرے ایام میں پورے کرے, اور جو لوگ اس کی طاقت رکھتے ہیں ان پر فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے. بس جو کوئی بھی نفلی نیکی کرے تو یہ اس کے لیے بہت اچھا ہے, اور تمہارا روزے رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. اس آیت کریمہ میں جو یہ اعلان ہے کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے ان پر بھی روزے فرض کیے گئے, یہ صرف قرآن کریم کے کتاب میں ایک اعلان ہے, اس سے علاوہ اور دنیا کی کسی کتاب میں یہ ذکر نہیں. روزے لازماً ہر قوم میں کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی رنگ کے روزے رکھے جاتے رہے ہیں, اور انہوں نے کبھی کسی دوسرے مذہب کی بات نہیں کی کہ فلاں مذہب میں بھی روزے ہیں. تو قرآن کریم کے عالمی ہونے کا ایک بہت بڑا ثبوت صرف اسی بات میں ملتا ہے کہ قرآن کریم میں ہر دوسرے مذہب کی بات چڑھی ہے, اور ہر مذہب کے لوگوں کے متعلق فرمایا ہے کہ وہاں روزے کا کوئی نہ کوئی طریق جاری تھا. اب ہندوؤں کو بظاہر مشرق تو سمجھتے ہیں, لیکن ان کا آغاز توحیدی سے ہوا تھا, ان میں بھی روزوں کی ایک شکل ہے. بدھسٹ خدا کے منکر کہلاتے ہیں, اور ان میں بھی روزوں کی شکل ہے. کوئی ایک بھی مذہب دنیا میں ایسا نہیں جہاں روزے کی کوئی نہ کوئی صورت نہ پائی جاتی ہو. بس اللہ تعالیٰ کے اس کلام مجید کی یہ قدیم شان خوبی ہے کہ لازماً عالمی کتاب ہے, اور نہ کسی دوسرے مذہب کی کتاب نے دوسرے مذاہب کے روزوں وغیرہ کا ذکر تک نہیں کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان کے سب کام اس کے اپنے لیے ہیں, مگر روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا بنوں گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, روزہ ڈھال ہے, پر تم میں سے جب کسی کا روزہ ہو تو نہ وہ بیہودہ باتیں کرے نہ شور شرابہ, اور اگر کوئی اسے گالی دے رڑے جھگڑے تو چاہیے کہ وہ کہے میں تو روزہ دار ہوں. روزہ دار ہوتے ہوئے بھی اگر بیہودہ باتیں کرنی ہیں تو وہ صرف بھوک ہے, اس کے سوا اور کچھ نہیں ہے. تو حقیقت یہی ہے کہ روزے میں بہت احتیاط چاہیے, اپنی زبان کو قابو میں رکھے, کوئی غصے کا اظہار نہ کرے,
अगर कोई लड़ाई की बात करे तो कहे मैं रोजेदार हूँ, मैं लड़ने के लिए तैयार नहीं हूँ। आप फरमाते हैं कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोजेदार के मुंह की बू अल्लाह ताला के नजदीक कस्तूरी की खुशबू से ज्यादा पाकीज़ा है। रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं जिनसे वो फर्क महसूस करता है। अव्वल, जब वो इफ्तार करता है वो खुश होता है, और दूसरे जब अपने रब से मिलेगा तो अपने रोजे के बायस खुश होगा। अब यहाँ याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला को कस्तूरी की खुशबू तो पसंद, हकीकत में तो अल्लाह ताला को कोई खुशबू ऐसे नहीं आती, हर खुशबू आती है, लेकिन ये जो फरमाया है कि रोजेदार के मुंह की बू कस्तूरी से ज़्यादा खुशबूदार लगती है, इससे मुसलमान रोजेदारों को दिल बढ़ाने वाली बात है। उनको मुंह में बू आती होगी, खुद भी घबराहट होती होगी, तो उनको खुश करने के लिए, उनका दिल खुश रखने के लिए अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लाह ताला को तो तुम्हारी ये बू पसंद है, इससे मोमिनों का हौसला बढ़ता है। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ा एक ढाल और आग से बचाने वाला एक हिस्न हसीन है। हज़रत साहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मर्जी है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसको रैयान कहते हैं। अब ये भी एक तमसील है, वरना हकीकत में जन्नत में तो कोई दरवाजे नहीं हैं, लेकिन तमसील के तौर पर लोगों को समझाया गया है कि जन्नत में एक राह ऐसी है जो सिर्फ रोज़ेदारों के लिए मखसूस है, और अल्लाह ताला रोज़ेदारों को ही उस राह से जन्नत में दाखिल करेगा। क़यामत के दिन रोज़ेदार उससे दाखिल होंगे और उनके सिवा कोई उसमें दाखिल ना हो सकेगा। पूछा जाएगा कि रोज़ेदार कहाँ हैं, तो खड़े हो जाएंगे, उनके सिवा कोई उसमें दाखिल नहीं हो सकेगा, और जब वो दाखिल हो जाएंगे तो दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा और फिर कोई उससे जन्नत में दाखिल ना हो सकेगा। और अल्लाह बेहतर जानता है कि बाकी रोज़ेदार जो दूसरे मजाहब के हैं उनका क्या हाल होगा। उनके लिए कुरान करीम में शर्त यही है कि अगर वो योम आखिरत पर ईमान लाते हैं तो, और हिसाब किताब का उनको यकीन है, तो उनके लिए रास्ता खुला है जन्नत का, तो मुझे यकीन है कि उनके रोज़े भी खुदा के यहाँ मकबूल ठहरेंगे। हज़रत अबू अमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आपने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह मुझे कोई ऐसा अमल बताइए जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। आपने फरमाया तेरे लिए रोज़ा है, बस रोज़ा का बदल नहीं, ये फरमाया कि उस जैसी कोई चीज़ नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज़ में ज़कात है और जिस्म की ज़कात रोज़ा है। और इसमें बहुत बड़ी हिकमत की बात बयान फरमाई गई है कि हर चीज़ में जो ज़कात दी जाती है तो जिस्म की भी तो एक ज़कात होनी चाहिए। वो खुदा की खातिर इंसान उन चीज़ों से रुके जिनसे वो रोकता है और वो चीज़ें इस्तेमाल करे जिनकी वो इजाज़त देता है, तो ऐसी सूरत में वह जिस्म की तरफ से ज़कात मिल रही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कितने ही ऐसे रोज़ेदार हैं कि उनको रोज़ों से सिर्फ प्यास मिलती है, और कितने ही रात को क़याम करने वाले हैं कि उनको क़याम से सिर्फ बेदारी मिलती है। और जो असल मकसद है रोज़े का और क़याम का वो पूरा नहीं करते। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो सर झूठ बोलने और झूठ पर अमल करने से इज्तनाब नहीं करता, अल्लाह ताला उसको उसके भूखा प्यासा रहने की कोई ज़रूरत नहीं। अब देख लें आजकल मुसलमान उलमा का क्या हाल है, इतना झूठ बोलते हैं कि शायद ही कोई उनका मुकाबला झूठ में कर सके, बल्कि यकीन नहीं कर सकता। और
उसके बावजूद रोजेदार भी हैं, तो हैरत अंगेज है। हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नसीहत फरमाई थी, अगर तुम झूठ बोलोगे तो फिर रोजे का कोई फायदा नहीं है। रमजान शरीफ के महीने की बड़ी भारी तालीम ये है, यह खलीफ मसीह अव्वल की तहरीर है कि कैसे ही शदीद जरूरतें क्यों न हों, मगर खुदा का मानने वाला खुदा ही की रजामंदी के लिए उन सब पर पानी फेर देता है और उनकी परवाह नहीं करता। कुरान शरीफ रोजे की हकीकत और फिलॉसफी की तरफ खुद इशारा फरमाता है और कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। रोजा तुम्हारे लिए इस वास्ते है कि तकवा सीखने की तुमको आदत पड़ जाए। एक रोजादार खुदा के लिए उन तमाम चीज़ों को एक तरफ एक वक्त तरह कर देता है उनको शरीयत ने हलाल करार दिया है और उनके खाने पीने की इजाज़त दी है, सिर्फ इसलिए कि उस वक्त मेरे मौला की इजाज़त नहीं। तो ये कैसे मुमकिन है कि फिर वही शख्स उन चीज़ों को हासिल करने की कोशिश करे जिनकी शरीयत ने मुतलक इजाज़त नहीं दी और वो हराम खावे पीवे और बदकारी में शहवत को पूरा करे। अब ये अमर वाक़ है कि लोग जैसा भी हो रमज़ान एक कड़वे घूंट की तरह पूरा कर लेते हैं और फिर दोबारा उन्हीं दुराइयों की तरफ लूट दौड़ जाते हैं जिनसे रुकने की रमज़ान ने तरबियत दी थी। खलीफुल मसीह अव्वल मजीद लिखते हैं, सब के बाद तकवा की वो राह है जिसका नाम रोज़ा है। इसमें इंसान शख्सी और नौई ज़रूरतों को अल्लाह ताला के लिए एक वक्त के मुअय्यन तक छोड़ता है। अब देख लो कि जब ज़रूरी चीज़ों को एक वक्त तक करता है तो गैर ज़रूरी को इस्तेमाल क्यों करेगा। रोज़े की गरज और गायत यही है कि गैर ज़रूरी चीज़ों में अल्लाह को नाराज़ न करे, इसलिए फरमाया लअल्लकुम तत्तकून। अव्वल की एक और तहरीर है, फिदियतुन ताम मिस्कीन, एक मिस्कीन का खाना बतौर सदका दें। ये सदकतुल फितर की तरफ इशारा है, चुनाचे तामुल से साबित है कि हर रोज़ादार नमाज ईद से पहले एक मिस्कीन का खाना सदका देता है। और मेरा अपना तर्ज पसंदीदा जो आसार सल्फ के मुताबिक है ये है कि खुद रोज़ा रखा और अपनी रोटी किसी गरीब को खिला दिए। ये तो हर एक के लिए मुमकिन नहीं है, मगर रमज़ान का में ईद से पहले सदका फितर देने का रिवाज है और ये ज़रूरी है। बस जितने भी इस दफ़ा भी रमज़ान से आप पहले इमाम साहब ऐलान कर देंगे कि कितना सदका फितर यानी कितना फितराना मुकर्रर है, वो उस फितराने के मुताबिक हर शख्स के लिए फ़र्ज है कि वो रमज़ान ख़त्म होने से पहले वो अदा कर दे ताकि फिर वो गुरबा की तरफ चलाया जा सके। फिर फरमाते हैं, जो लोग ताकत नहीं रखते वो फिदिया दें। फिदियतुल तआम मिस्कीन में ये अरबी कायदे के मुताबिक ये भी बदजमा हो सकता है कि अल्लज़ीना युतीकूनहू, जो उसकी ताकत रखते हैं वो फिदिया दें। और ये भी अरबी से साबित है कि युतीकूना नफ़ी के मानों में भी इस्तेमाल होता है, जो लोग उसकी ताकत नहीं रखते। पर जिन लोगों पर रोज़ा फ़र्ज़ है और वो मुस्तकिल ताकत नहीं रखते उनका भी जिक्र आ गया है कि उनको भी फिदिया ज़रूर दे देना चाहिए, वो उनके रोज़े का बदल हो जाएगा। अब एक बात हज़रत खलीफ़ुल मसीह अव्वल की तहरीर से मिलती है कि अय्याम 20 को रोज़ा नहीं रख सकते तो उस रोज़ मिस्कीन को खाना खिला दें। इससे मुराद ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्तूर था कि चांद की 13वीं 14वीं और 15वीं को रोज़ा रखा करते थे, तो इनको अय्याम 20 कहते हैं, यानी रोशन वक्त जो है चांद के। तो जिन लोगों को ये तौफीक नहीं है कि इस कदर मेहनत से वो बाकायदा रोज़े रख सकें, उनको चाहिए कि वो
रमजान के महीने में ही जुज़ सखा से बहुत काम लें। आमजो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीक था, रमजान के महीने में इतना सदका करते थे कि जिस तरह आंधी में और तेजी आ गई हो, और बेशुमार सदका खैरात फरमाया करते थे। हज़रत ख़लीफ़तुल मसीह अव्वल की एक और तहरीर है, रमजान के महीने में दुआओं की कसरत, तदरीस से कुरान, क़याम रमजान का जरूर ख्याल रखना चाहिए। और हमारे यहाँ भी तदरीस से कुरान होती है, और हर हफ्ते और इतवार को मेरी भी बारी हुआ करेगी, और बाकी औकात में दूसरे उलमा दिया करेंगे। तो दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। फरमाते हैं, मन सामा रमजाना ईमानम व एहतसाबन गुफर लहू मा तकद्दमा मिन ज़म्बिही। ये जो कहा जाता है कि रमजान से पहले गुना माफ हो जाते हैं, तो उसके साथ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्त रखी है, ईमानम व एहतसाबन, ईमान लाता हो हकीकत में रमजान पर, और फिर एहतसाब की खातिर रोजे रखता हो कि मैं अपने नफ्स का एहतसाब कर सकूं, उसके पहले गुना सब माफ हो जाते हैं। अफसोस है कि बाद लोग कहते हैं कि रमजान में खर्च बढ़ जाता है, हालांकि ये बात गलत है। असल बात यह है कि वो लोग रोजे की हैसियत से बेखबर हैं। सहरगी के वक्त इतना पेट भरकर खाते हैं कि दोपहर तक बदहजमी के दकार ही आते रहते हैं, और मुश्किल से जो खाना हजम होने के करीब पहुंचा अभी, तो फिर इफ्तार के वक्त उम्दा खाने पकवा के वो अंधेर मार और ऐसी शिकनपुरी की वाशियों की तरह करते हैं कि वाशियों की तरह नींद पर नींद और सुस्ती पर सुस्ती आने लगी। इतना ख्याल नहीं करते कि रोज़ा तो नफ्स के लिए एक मुजाहदा था, ना ये कि आगे से भी ज़्यादा बढ़ चढ़ कर खर्च किया जाए और खूब पेट पूर करके खाया जाए। याद रखो, इसी महीने में ही कुरान मजीद नाजिल होना शुरू हुआ था, और कुरान मजीद लोगों के लिए हदायत और नूर है। इसी की हदायत के मुजिब अमल दरामद करना चाहिए। रोज़ा से फारगुल बाली पैदा हो जाती है, और दुनिया के कामों में सुख करने की राहें हासिल होती हैं। आराम तो या मर कर हासिल होता है, या बदियों से बचकर हासिल होता है। इसलिए रोज़े से भी सुख हासिल होता है, और इससे इंसान कुर्ब हासिल कर सकता है। यहाँ जिन्न मैं ये नसीहत कर दूं कि यहाँ रिवाज है कि बाद लोग सवाब की खातिर, जैसा कि रसूल ने फरमाया है, रोज़ेदार का रोज़ा खुलवाना सवाब होता है, यहाँ दावत वगैरह का इंतज़ाम करते हैं। मगर बहुत ज़रूरी है ये एहतियात कि उसको सादा रखा करें। बहुत पुरतकल्लफ साबतें करना ना मकसद है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ना ये माली लिहाज से इतना बोझ बर्दाश्त करना जायज़ है। इफ्तारी करवाएं, सादा रखें, ताकि रोज़ेदारों को इफ्तारी कराने का सवाब तो मिल जाए, मगर उनको पुरशुक्र बनाने का गुना ना मिले। हज़रत ख़लीफ़तुल मसीह अव्वल ये भी नुक्ता बयान करते हैं कि जो रोज़ा की ताकत नहीं रखते, अल्लाह ताला उनको ताकत अता कर देता है रमज़ान ही में रोज़ों की, बस रोज़ों से रोज़ों की ताकत नसीब होती है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये मुबारक भी दिन है और मुबारक भी दिन है, इन बरकतें देने वाले और मुतवर्रक दिन, यानी वो दिन जिनको खुद अल्लाह ताला की तरफ से बरकत मिली है, और वो दिन जो आगे लोगों को बरकत देते हैं। इंसान का ये फर्ज होना चाहिए कि हस्ब इस्तेताअत खुदा के फ़राइज़ बजा लावे। रोज़े के बारे में खुदा फरमाता है, वान तसूमू खैरुल लकुम, यानी अगर तुम रोज़े रख भी लिया करो तो तुम्हारे वास्ते बड़ी बेहतरी है। अब अंतसूमू खैरुल लकुम, एक तरफ तो कुतबा फरमाया है, तो फिर खैरुल लकुम से क्या मुराद है? तो इससे मुराद
غالباً نفلی روزہ ہے کہ اگر تم نفلی روزے بھی بجا لایا کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اگر تم روزہ رکھ بھی لیا کرو تو تمہارے واسطے بڑی خیر ہے. اب روزوں کے مسائل سے متعلق کچھ احادیث ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیری کھایا کرو, سیری کھانے میں برکت ہے. تو یہ ہمارے ہاں رواج ہے کہ بچوں کو بھی صبح سیری کے وقت اٹھاتے ہیں اور شامل کر لیتے ہیں, اس سے ان کو عادت پڑ جاتی ہے صبح اٹھنے کی, اور سیری میں اس طرح سے بہت برکت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت تم میں سے کوئی ایک اذان سن لے اور برتن اس کے ہاتھ میں ہو تو اس کو نہ رکھے یہاں تک کہ اپنی ضرورت پوری کر لے. مراد یہ ہے کہ اذان کے وقت اگر کھانا کھا رہا ہے انسان تو اس خیال سے کہ نماز میں نہ پہنچے تو یہ شرک ہو جائے گا, یہ درست نہیں ہے. جس کو بھوک لگی ہوگی وہ اگر اپنی بھوک پوری نہیں کرے گا تو نماز میں بھی پھر بھوک ہی اس کو ستائے گی. اس لیے بہتر یہی ہے کہ جو کھانا کھا شروع کر چکا ہو وہ جاری رکھے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بھی سنت تھی کہ جب کھا رہے ہوتے تھے کھانا اور اذان کا وقت ہو جاتا تھا, اذان ہو جاتی تھی, تو بعض دفعہ آپ وہ چیز ہاتھ میں پکڑ کر چلتے ہوئے بھی کھانا کھا لیتے تھے. اس سے یہ جو استنباط ہم کرتے ہیں یہ بالکل درست ہے کہ کھانا کھڑے ہو کر کھانا بھی جائز ہے. بعض علماء اس میں شدت کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہرگز کھانا کھڑے ہو کر نہیں کھانا چاہیے, مگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو شریعت جاری کی ہے, اس لیے آپ کی سنت بہرحال ہمارے لیے ہمیں پابند کرتی ہے. اگر کھڑے ہو کر کھانا بھی کھانا پڑے تو کوئی حرج نہیں. اسی لیے ہماری دعوتوں وغیرہ میں یہ رواج ہے کہ بہت سے لوگ جن کے لیے کرسیاں رکھی جا سکیں ان کے لیے کھڑے ہو کر کھانا کھانے کا انتظام کیا جاتا ہے. اب بھول کر جو کھایا جاتا ہے اس کے متعلق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی روزہ کی حالت میں بھول کر کھا پی لے تو بھی روزہ مکمل کرے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ ہی نے اسے کھلایا پلایا ہے. یعنی بھول کر جو روزہ توڑتے تو نہیں مگر بھول کر روزے میں کھانا کھا لیتے ہیں, یہ ان کی اللہ کی طرف سے ایک دعوت ہے. تو یہ سمجھ کر کہ میرے کھانے سے روزہ ٹوٹ گیا, روزہ چھوڑنا نہیں چاہیے, اس کو مکمل کرے, کیونکہ خدا کے نزدیک وہ روزہ مکمل ہو جاتا ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ کھاتے ہوئے اور کوئی دیکھ لے تو روزہ ٹوٹتا ہے. تو ایک دفعہ ایک بچی چھپ کے کھانا کھا رہی تھی روزے میں, تو کسی نے اس کو دیکھ لیا بھائی نے, تو اس نے کہا اوہ تو نے تو میرا روزہ توڑ دیا دیکھ کر. حالانکہ دیکھ کر تو خدا ہے, روزہ توڑنے والا جو ہے وہ جان کے نہ توڑے, بھول کر کھا لے تو ہرگز گناہ نہیں ہوگا. حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ اس وقت تک بھلائی کے ساتھ رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کرتے رہیں گے. اب یہ بھی ایک خاص نصیحت ہے. عام طور پر شیعوں میں یہ رواج ہے کہ بہت دیر میں افطار کرتے ہیں اور اس کو نیکی سمجھتے ہیں, مگر جب اللہ کی طرف سے اجازت مل جائے افطار کا وقت شروع ہو جائے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جلدی کیا کرتے تھے, ذرا بھی اس میں دیر نہیں کرتے تھے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی تھی, جب خدا کی طرف سے وسعت مل گئی خوشی سے فوری طور پر اس کو قبول کرو, یہ اللہ کی طرف سے ایک ہدیہ ہے. تو اس لیے شیعوں کی طرح رمضان میں افطاری کے وقت دیر کرنا جائز نہیں ہے. جس قدر وقت رمضان کا ہو جائے اس وقت روزہ کھول دینا چاہیے, لیکن بعض دفعہ غلطی سے بادل آئے ہوئے ہوتے ہیں اور پتہ نہیں لگتا اور بعد میں سورج نکل آتا ہے, تو اس وقت کے متعلق
मसला ये है कि हकीकत में उनका रोज़ा टूटता नहीं है, उन्होंने खुदा तआला के रसूल की हदायत के ताबे जल्दी की जिसका मैंने जिक्र किया है, इसलिए हरगिज़ उनका रोज़ा नहीं टूटता। जब सूरज निकल आए तो उस वक्त हाथ रोक लें और जब इफ्तारी की बात हो जाए तो फिर दोबारा खाना शुरू कर दें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से यह भी मर्जी है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तआला फरमाता है कि रोज़ा इफ्तार करने में जल्दी करने वाले मेरे बंदे सबसे ज़्यादा महबूब हैं। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र पर थे, अपने लोगों का हजूम देखा और देखा कि उसमें एक आदमी पर साया किया गया है। आदमी फरमाया ऐसे क्या हुआ है? उन्हें बताया ये शख्स रोज़ेदार है। अपने फरमाया सफर में रोज़ा रखना एक ही नहीं है, बिल्कुल झूठ है। हज़रत वसीम मौऊद अलैहिस्सलाम का भी तआमुल यही था कि बाज़ दफ़ा लोग सफ़र करके कादियान पहुँचते थे और अज़ान होने में चंद मिनट रहते थे, तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी की खातिर उनको कुछ पेश कर दिया करते थे। तो वो आवाज़ करते थे कि हम रोज़ेदार हैं। और मैं फरमाया सफ़र में तो रोज़े का हुक्म नहीं है, अगर चंद मिनट भी रहते हैं तो कोई हर्ज नहीं, अब रोज़ा तोड़ दो तुम्हारा रोज़ा है ही नहीं। जो रोज़ा खुदा के मंशा के ख़िलाफ़ है वो कैसे रोज़ा हो गया? तो सफ़र में रोज़ा नहीं रखना चाहिए। अब एक ये मसला बन जाता है कि छोटा सफ़र या लंबा सफ़र, हवाई जहाज़ का सफ़र, ये सब सफ़र ही हैं। जब इंसान सफ़र के नियत से घर से निकलता है तो सफ़र की सहूलतें साथ ही शुरू हो जाती हैं। जेट जहाज़ में भी जब चलता है तो जेट लैग शुरू हो जाता है। तो ये गलतफहमी है कि गोया खुदा तआला को इल्म नहीं था कि अगले ज़माने में जहाज़ जो हैं वो तेज़ी से चला करेंगे और उसमें चंद घंटे के अंदर मामला ख़त्म हो जाएगा, इसलिए रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं है। बात यह है कि अल्लाह ताला के इल्म में था, कुरान करीम में जो पेशगोइयाँ हैं पूरी तरह वजाहत के साथ कि जब आसमान पे इस तरह रास्ते बनेंगे और ज़ातुल हुक हो जाएगा आसमान और उसमें तेज़ी के साथ जहाज़ सफ़र कर रहे होंगे, तो अल्लाह ताला को ना सिर्फ इल्म था है बल्कि उसकी पेश खबरी कुरान करीम में मौजूद है। बस ये इल्ज़ाम है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि वो आपने बेखबरी में ये हदायत की थी। सफ़र छोटा हो या बड़ा हो, रिवाज ये था सहाबा का कि जब सफ़र के लिए निकलते थे तो शहर की हदूद से बाहर निकलते ही उसका सफ़र शुरू हो जाता था और जब शहर की हदूद में वापस आकर दाखिल होने वाले होते थे तो वहाँ कुछ ठहर कर सस्ता कर अपना रोज़ा, जो भी रोज़ा तो खैर नहीं रखते थे मगर कुछ खा पी लेते थे ताकि आप फिर तसली से शहर में जाकर फिर रोज़े रखेंगे। एक रोज़ादार की आदत हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मुताबिक ये है कि रोज़ादार की बेहतरीन आदत में मिसवाक करना है। बस मिसवाक करना सुबह शाम और या आजकल के तरीक़े पर बुरश से और किसी पेस्ट से दांत साफ करना, ये सुन्नतुल्लाह है, सुन्नत रसूल है, इसके पर अमल करना चाहिए। इसी तरह खुशबू लगाना, हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि तेल और खुशबू का इस्तेमाल करना रोज़ादार के लिए बतौर तोहफ़ा है। सवालात भी लोग अजीब अजीब किया करते थे। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि रोज़ादारों को आईना देखना जायज़ है कि नहीं? अब ज़ाहिर बात है कि आईना देखने में क्या गुनाह होगा, फरमाया जायज़ है। अब इसी तरह एक और सवाल पेश हुआ कि हालत रोज़ा में सर को या दाढ़ी को तेल लगाना जायज़ है या नहीं? फरमाया जायज़ है। सवाल हुआ, अब आजकल तो दाढ़ी को तेल लगाने का रिवाज नहीं मगर पुराने ज़माने में लोग लगाया करते थे। सवाल हुआ कि रोज़ेदार को खुशबू लगाना जायज़ है या नहीं? फरमाया जायज़ है।
सवाल हुआ कि रोजेदार आंखों में सुरमा डाले या ना डाले, फरमाया मकरूह है। और ऐसी जरूरत ही क्या है कि दिन के वक्त सुरमा लगाए, रात को सुरमा लगा सकता है। तो सवाल आप भी देखिए कैसे हैरतअंगेज हैं, और सुरमे के शौकीन, उनको ये नहीं पता लगता कि सुरमा लगाने वाले मर्दों की आंखों को आंखें अच्छी नहीं लगती, मगर पुराने जमाने में रिवाज था कि आंखों को खूब सुरमे से तेज किया करते थे। अब सूरह अल-बकरा की 186 आयत, शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहि अल-क़ुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिन अल-हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुम अश-शहर फ़लयसुमहु वमन काना मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उख़र يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُقَبِّلُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اس کا ترجمہ ہے 186 آیت ہے سورہ بقرہ کی۔ رمضان کا مہینہ جس میں قرآن انسانوں کے لیے ایک عظیم ہدایت کے طور پر اتارا گیا، اور اس کا ایک ترجمہ یہ بھی ہے اور وہ بھی درست ہے، انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کے بارے میں قرآن اتارا گیا ہے، رمضان کے مہینے میں بھی اتارا گیا ہے، اور اس میں رمضان کا خصوصیت کے ساتھ ذکر ملتا ہے۔ کھلے نشانات کے طور پر جن میں ہدایت کی تفسیر اور حق و باطل میں فرق کر دینے والے امور ہیں، پس جو بھی تم میں سے اس مہینے کو دیکھے تو اس کے روزے رکھے، اور جو مریض ہو یا سفر پر ہو تو گنتی پوری کرنا دوسرے ایام میں ہوگا۔ اب مہینے کو دیکھنے سے مراد ہے رمضان کا چاند دیکھ لے۔ اب کل سے انشاءاللہ رمضان شروع ہوگا، آج کل کے زمانے میں تو ایسے حساب نکل آئے ہیں کہ چاند کے مطابق پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کب نکلے گا، تو کل آج رات تو انشاءاللہ رمضان کا چاند نکل آئے گا۔ تو اگر سفر پر ہو یا مریض ہو تو گنتی پورے کرنا دوسرے ایام میں ہوگا۔ اب یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسائش ہے کہ دوسرے ایام میں، ضروری نہیں کہ اگر گرمیوں کے روزے چھوٹے ہیں مجبوراً تو آئندہ گرمیوں ہی میں روزے رکھیں، نسبتاً ٹھنڈے اور آرام دہ دنوں میں بھی روزے رکھ سکتا ہے، لیکن بہانہ جو ہی نہ ہو بلکہ حقیقت میں کسی مجبوری سے اس کے روزے چھٹے ہوں۔ چنانچہ اسی جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، اور چاہتا ہے کہ تم سہولت سے گنتی کو پورا کرو، اور اس ہدایت کی بنا پر اللہ کی بڑائی بیان کرو جو اس نے تمہیں عطا کی، اور تاکہ تم شکر کرو۔ ایک سنن نسائی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان تمہارے پاس آیا ہے، وہ برکت والا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے روزوں کو تم پر فرض کیا ہے، اس میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور سرکش شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں۔ اب یہ مسئلہ بھی غور طلب ہے کہ جو رمضان کے مہینے میں ہر قسم کی بدیاں ہو رہی ہیں، وہاں تو شیطان نہیں جکڑے جاتے، یہ تو مومنوں کے لیے ہے، صرف مومنوں کے دلوں کے شیطان جکڑے جاتے ہیں، اور ادنا سے ادنا لذش کرنے سے بھی وہ خوف کھاتے ہیں۔ بس شیاطین، دنیا کے شیاطین تو کھلے پھرتے ہیں، ان کو نہیں جکڑا جاتا۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رمضان کی رات کی جو بھلائی ہے، جو اس سے محروم کر دیا گیا وہ ہر بھلائی سے محروم کر دیا گیا۔ حضرت عثمان بن عوف روایت کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کا ذکر کر کے فرمایا،
और इसे तमाम महीनों से अफजल करार दिया और फरमाया जो शख्स रमजान के महीने में हजरत ईमान में सवाब की नीयत से और अपना मुहासबा करते हुए इबादत करता है वो अपने गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है जैसे उस रोज जिस था जिस जब उसकी माँ ने उसे जन्म दिया। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा यह महीना तुम्हारे लिए साया फिगन हुआ है, मोमिनों के लिए इससे बेहतर महीना कोई नहीं गुजरा और मुनाफिकों के लिए इससे बुरा महीना और कोई नहीं गुजरा। तो मोमिनों के लिए रमजान का साया फिगन होना बज़ाहिर तो तपश से बहुत बुरा हाल होता है इंसान का, मगर रमजान का उनकी उन पर रहमत का साया होता है और मुनाफिकों के लिए बड़ी मुसीबत है, बड़ी मुश्किल से दिन काटते हैं कि रमजान गुजरे तो हमें भी खुली छुट्टी मिले जो चाहे करें। मुसनद अहमद बिन हम्बल में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस शख्स की नाक मिट्टी में मिले जिसके पास में जिक्र किया गया और उसने मुझ पर दुरूद न पढ़ा, उस शख्स की नाक भी मिट्टी में मिले जिसके पास रमजान आया और गुजर गया अबल इसके कि उसकी गुनाह बख्शे जाए, उस शख्स की नाक मिट्टी में मिले जिसके पास उसके वालदैन बुढ़ापे को पहुंचे और उसे जन्नत में दाखिल न करवा सके। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक सुनन दारिमी में रवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी ने रमजान के रोज़ों में एक रोज़ा भी बगैर किसी जायज मजबूरी या बीमारी को छोड़ा तो ख्वाब वो शख्स उम्र भर रोजे रखता रहे उसका उम्र भर रोजे रखना भी उसका कफारा अदा नहीं कर सकता। सच बीमारी के बगैर अमदन रोजा रखना आजकल ख्याल किया जाता है कि रोजा अगर छूट जाए रोजे तो महीनों छूटे रहें तो उनकी फजाए उम्र ही हो सकती है और रोजे मुसलसल रखे जा सकते हैं, ये गलत है। जो रोज़ा अमलन छोड़ा जाए वो गया उसका तो इलाज सिर्फ ये है कि इस्तग़फ़ार करे और आइंदा अमलन रोज़ा न तर्क करे। हज़रत खलीफ़ुल मसीह अव्वल का एक हवाला है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, कुरान शरीफ का तर्ज है कि पहले आम फ़ज़ाइल सिखाता है फिर ख़ास फ़ज़ीलत की बात, इसी तरह पहले आम रज़ाइल से हटाता है फिर अज़ल रज़ाइल शिर्क से, पहले आम बात का हुक्म है फिर खास का, मसलन पहले उमरा वगैरह का जिक्र है फिर हज का, पहले सदक़ात की तरजीब है फिर ज़कात की, इसी तरह पहले यहाँ आम तौर पर नफली और फर्जी रोज़ों का हुक्म दिया है फिर रमज़ान के रोज़ों का हुक्म देता है, पहले इशा और रमज़ान की फजीलत बयान की है कि उसमें कुरान शरीफ नाज़िल हुआ, क्योंकि कुरान का इतलाक़ जुज़ सूरह पर भी हो सकता है इसलिए इसका यह मतलब नहीं कि तमाम कुरान माह रमज़ान में नाज़िल हुआ, माह रमज़ान में कुरान नाज़िल होना शुरू हुआ, नाज़िल कुरान तो 23 साल में नाज़िल हुआ है, इसलिए ये नुक्ता याद रखना चाहिए कि रमज़ान के महीना था जब कुरान नाज़िल होना शुरू हुआ, इसलिए इसका मतलब ये नहीं कि तमाम कुरान माह रमज़ान में नाज़िल हुआ है बल्कि सिर्फ ये एक जुज सूरत का नज़ूल भी काफ़ी है। मैंने जो तहकीक की है उससे मालूम होता है कि हुज़ूर नबी करीम जिन दिनों ग़ार हिरा में इबादत फरमाते थे वो दिन रमज़ान के थे और वहीं पहली सूरत का जुज नाज़िल हुआ। हज़रत सैयदुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं अलफुरक़ान कुरान से मुझे इसके ये माने मालूम हुए कि फुरक़ान नाम है उस फतह का जिसके बाद दुश्मन की कमर टूट जाए और ये बदर का दिन था, गज़वा बदर भी माह रमज़ान में हुआ है, गरज रमज़ान में मुबारक क्या बालिहाज़ फतूहात दुनियावी और क्या बेतबार इब्तिदाए नज़ूल कुरानी या ताकीद कुरानी हर तरह काबिल हुरमत है। हज़रत मुस्लिम मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर खुदा तआला चाहता तो दूसरी उम्मतों की तरह इस उम्मत में कोई कैद न रखता
और उसने कैदें भलाई की सवाब से रखी हैं। मेरे नज़दीक असल यही है कि जब इंसान सिद्क और कमाल इखलास से भारी ताला में अर्ज करता है कि इस महीना में मुझे महरूम ना रख, तो खुदा ताला उसे महरूम नहीं रखता। और ऐसी हालत में अगर इंसान माह रमज़ान में बीमार हो जाए तो बीमारी उसके लिए उसके हक में रहमत होती है, क्योंकि हर एक अमल का मज़ार नीयत पर होता है। मोमिन को चाहिए कि अपने वजूद से अपने आप को खुदा ताला की राह में दिलावर साबित करे। जो शख्स रोजे से महरूम रहता है मगर उसके दिल में ये नीयत रद्द दिल से थी कि काश मैं तंदुरुस्त होता, रोज़ा रखता, और उसका दिल इस बात के लिए गिरियां है तो फरिश्ते उसके लिए रोज़ा रखेंगे बशर्ते कि वो बहाना जो ना हो, तो खुदा ताला उसे हरगिज़ सवाब से महरूम न रखेगा। यह आखिरी लिबास मुस्लिम अलैहिस्सलाम का है। असल बात यह है कि कुरान शरीफ की उसूलों पर अमल करना भी तक़वा है। खुदा ताला ने मुसाफिर और बीमार को दूसरे वक्त रखने की इजाज़त और रुख्सत दे रखी है, इसलिए इस हुक्म पर भी तो अमल रखना चाहिए। मैंने पढ़ा है कि अक्सर अकाबिर इस तरह गए हैं कि अगर कोई हालत सफ़र या बीमारी में रोज़े रखता है तो यह माफियत है, क्योंकि गरज तो अल्लाह ताला की रज़ा है, ना अपनी मर्जी से अल्लाह ताला की रज़ा तो बरदारी में है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़े तौर पर फरमाया करते थे कि तुम अल्लाह को थका नहीं सकते। तुम्हारा तो यह ख्याल है कि नेकियों में बढ़कर तुम खुदा ताला को थका दोगे, तो खुदा ताला तो कभी थक नहीं सकता, तो खुद थक हार कर रह जाओगे। इसलिए बेहतर यह है कि अल्लाह ताला से रज़ा जोई की खातिर जितनी आसानियाँ वो देता है वो कबूल करो खुशी से, और जितनी सख्ती वो डालता है वो भी खुशी से कबूल करो। और बेहतर है कि अपनी तरफ से इस पर हाशिया ना चढ़ाया जाए। उसने तो यही हुक्म दिया है, मन काना मिनकुम मरीजन वला सफरन फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उखर। इसमें कोई कैद और नहीं लगाई कि ऐसा सफ़र हो या ऐसी बीमारी हो, मैं सफ़र की हालत में रोज़े नहीं रखता और ऐसा ही बीमारी की हालत में, नाचे आज भी मेरी तबीयत अच्छी नहीं और मैंने रोज़ा नहीं रखा। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम बिला तकल्लुफ़ हर काम करते थे, ज़रा भी उसमें किसी किस्म का दिखावा नहीं था। एक जवानी की उम्र में तो आपने 6 महीने तक मुसलसल रोज़े भी रखे हुए हैं, और जब रोज़ा नहीं होता था तो मजलिस में इस वास्ते परवाह की बगैर के रमज़ान का महीना है, अगर कुछ मुँह खुश्क हो, कुछ पीने की ज़रूरत पड़े तो पी लेते थे। इस मौके पर एक दफ़ा बहुत बड़ा फितना बर्पा हो गया, मौलवियों ने शोर मचा दिया था कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ ये रोज़ों के कायल नहीं है, हालांकि ये बिल्कुल झूठ और इफ्तरा था। आपकी तबीयत में तकल्लुफ़ कोई नहीं था, बेरिया तबीयत थी, और उसके मुताबिक आपने खुद तो नहीं मांगा मगर किसी ने मुँह खुश्क होते देख कर और प्याली आगे कर दी। उस वक्त ये सोचा कि अगर मैंने अब ये रोक दिया तो ये दिखावा हो जाएगा कि देखो मैं रोज़ेदार हूँ, तो उसको कबूल कर लिया। तो अल्लाह ताला दिखावे को पसंद नहीं करता। खुदा ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि रमज़ान के चंद दिन जो कल से शुरू होने वाले हैं उनमें हर किस्म के रियाज़ से पाक रहते हुए हर किस्म के झगड़ों, नफ्सानी झगड़ों और गलत बयानियों और लहर बयानियों से परहेज़ करते हुए हम अपना रमज़ान गुजारें। चंद दिन हैं, इसमें कोई शक नहीं, और जब एक दफ़ा शुरू होता है फिर ठीक लट्टू की तरह चल पड़ता है, और अभी देखते देखते ख़त्म हो जाएगा। तो दुआ करें अल्लाह ताला हमें सच्चे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.